आइए ज़रा ये जो फ्रिज है इसका साइज़ क्या है, कुछ इसके बारे में बताएं। 14 क्यूबिक फीट। 14 क्यूबिक फीट का है। और इसकी कीमत क्या है? इसका 60,000 रुपये। 60,000 रुपये। और ये कितने एम्पेयर पे चलेगा? ये 10 एम्पेयर लेगा, डीसी 12 वोल्ट। डीसी 12 वोल्ट यानी सिंगल बैटरी पे चल जाएगा और 10 एम्पेयर लेगा। ये जो फ्रिज है गोल्डन कलर का, ये कितने का है? ये 46,000 रुपये का। 46,000। और इसका साइज़ क्या है? इसका 10 क्यूबिक फीट। 10 क्यूबिक फीट है ये। और इसकी जो कंजप्शन है बैटरी की वो कितनी है? 7 एम्पेयर। 7 एम्पेयर लेता है बैटरी से ये। 6 और 7 तकरीबन। और इसके साथ वाला भी सेम साइज़ है, डिज़ाइन अलग है। डिज़ाइन अलग है, ग्लास डोर है ये। ठीक है। और इसके प्राइस क्या हैं? इसका 48,000 रुपये। 48,000 रुपये। थोड़ा सा 48,000 रुपये। तो गिलास डोर होने की वजह से इसकी कीमत में इजाफा है, थोड़ा सा फ़र्क है। ठीक है। और ये कौन से सोलर पैनल्स रखे हुए हैं? ये सेल्स जर्मनी के नाम से हैं। और इनके प्राइस क्या हैं? 5,500 रुपये। 5,500 रुपये। और ये 150 वाट के हैं जी। और इसकी कोई वारंटी है? अच्छा, ये विदाउट वारंटी जो माल है वो है। सेल्स जर्मनी 150 वाट और 5,500 रुपये। अच्छा, ये इसके साथ जो बड़ा सा सोलर पैनल है 320 वाट। 320 वाट का है। कंपनी कौन सी है ये? सोलर नेक्स्ट कंपनी है। अच्छा, ये कितने का है? ये 13,000। 13,000 रुपये का है। और इसकी वारंटी 10 साल। 10 साल की वारंटी है जी, विद वारंटी। अच्छा, इसका कंपनी का वारंटी कार्ड भी आप देंगे इसके साथ? ठीक है। यहाँ आ जाते हैं। अच्छा, ये तो वही सेल्स जर्मनी ही है। वही है। और इसके साथ जो है ये कौन सी कंपनी है? जेपस्टन। ये आउट ऑफ स्टॉक है जी। अभी स्टॉक अवेलेबल नहीं है। लेकिन ये है कितने का? 6,500। 6,500 रुपये का। इसकी कोई वारंटी है? 5 साल। 5 साल वारंटी है इसकी। अच्छा। और जो फ़ैन रखे हुए हैं ये कौन सी कंपनी के फ़ैन हैं? ये खुर्शीद है। अच्छा, ये सबसे पहले ये बताइए कौन सा मॉडल है? क्राउन मॉडल है ये। और इसकी कीमत क्या है? 6,000 रुपये। 6,000 रुपये में। वारंटी क्या है? 1 साल वारंटी। 1 साल वारंटी है। और ये AC/DC है। AC/DC खुर्शीद कंपनी का क्राउन मॉडल हाइब्रिड में 6,000 रुपये का है। और इसके साथ वाला जो है ये किंग मॉडल है। इसकी कीमत क्या है? इसकी कीमत 5,400। 5,400 रुपये में किंग मॉडल है। अच्छा, ये कौन सा है? ये स्टॉक में नहीं है। अच्छा, ये आउट ऑफ स्टॉक है। और ये खुर्शीद कंपनी का भी नहीं है जी, ये चाइना है। ये चाइना है। अच्छा, वैसे इसकी कीमत क्या है? वैसे इसका कीमत 3500। 3500 रुपये। ये AC/DC है? ओनली डीसी है। अच्छा, सिर्फ DC है ये। 12 वोल्ट से चलेगा, बिजली से नहीं चलेगा। क्वालिटी अच्छी है इसकी। अच्छा जनाब, ये कौन सा मॉडल है? ये खुर्शीद। ये भी खुर्शीद कंपनी का AC/DC फ़ैन है। आइकॉन मॉडल है ये। और इसके प्राइस क्या है? इसके प्राइस है 4,800। 4,800 रुपये। अच्छा, ये जो सिंपल सा है बड़ा अच्छा लग रहा है ये डायमंड है। ये खुर्शीद कंपनी है? नहीं, ये अच्छा, डायमंड कंपनी है ये। सही है। ये AC/DC है जी। ये कितने का है? ये 3,800 रुपये का। 3,800 रुपये का। और इसकी कोई वारंटी है? इसका कोई वारंटी नहीं है। अच्छा, ये जो गोल्डन और वाइट है ये होप्स कंपनी का AC/DC है। AC/DC। और इसके प्राइस क्या हैं? इसके प्राइस है 4,000। 4,000 रुपये इसके प्राइस हैं। और वारंटी इसकी? नो वारंटी। अच्छा, विदाउट वारंटी है ये। ठीक है जनाब। तो ये जो पोली सोलर पैनल है 150 वाट है ये जी। एक्साइड कंपनी का पोली सोलर पैनल 150 वाट का। वारंटी कितनी है इसकी? 10 साल। 10 साल की वारंटी है कंपनी की। और प्राइस क्या है इस वक्त? 6,800 रुपये। और आप इसके डीलर हैं? सही।
यानी क्वांटिटी अगर चाहिए तो ये आराम से आपके पास मिल जाएगा, और क्वांटिटी में जो प्राइस हैं वो कम हो जाएंगे। ठीक है, ये छोटा सा एक सोलर पैनल जो है ये 100 वाट्स का है, सेल्स जर्मनी का, और इसकी कीमत क्या है? 4,500 रुपये का है। ठीक है, और ये काफ़ी बड़े बड़े सोलर पैनल आपने यहाँ रखे हुए हैं जी, सोलर नेक्स्ट का स्टॉक है। अच्छा, ये सोलर नेक्स्ट आपने यहाँ रखे हुए हैं, ये 320 वाट्स, जी 10 साल वारंटी। 10 साल वारंटी। कीमत क्या बताई थी आपने? दोबारा रिपीट कर दीजिएगा। 13,000 रुपये, 10 साल की वारंटी, 320 वाट, सोलर नेक्स्ट। ठीक। अच्छा, ये जो बैटरीज यहाँ रखी हुई हैं ये फिनिक्स बैटरी है। फिनिक्स की भी आपके पास डीलरशिप है जी। TX 1600, क्या प्राइस आजकल हैं इसके? आजकल इसके प्राइस है 20,000 रुपये। 20,000 रुपये। महंगी हो गई है ये, शॉर्टेज भी हो गई है मार्केट में। बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका, इसी वजह से शॉर्टेज हो गई है। बहुत अच्छा रिजल्ट है, बहुत अच्छा। डेली 2,000 रुपये का रिक्वायरमेंट।